हेलो एवरीवन, इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे जो CHSL का एग्ज़ाम है उसका एग्ज़ाम पैटर्न क्या रहेगा। जैसे उसमें कितने नंबर जुड़ेंगे, कितने नेगेटिव मार्किंग रहेगी, किस पेपर के कितने मार्क्स रहेंगे, कितनी वेटेज रहेगी, नॉर्मलाइजेशन किस तरह से किया जाता है, और टाइपिंग टेस्ट में जो DO डाटा एंट्री ऑपरेटर की टाइपिंग क्या रहेगी, और उसके बाद अगर हम बात करें तो LDC की टाइपिंग क्या रहेगी, वो चीज़ें हम इसमें एक एक करके और देखेंगे। और इसमें क्या क्या इफ़ एंड बट जो हो सकते हैं, खाली हम इसका वो वाला पार्ट देखेंगे एग्ज़ाम स्कीम से रिलेटेड। ठीक है जी, तो शुरू करते हैं दोस्तों। इसका जो एग्ज़ाम स्कीम है वो दो पार्ट में बटी हुई है। एग्ज़ाम स्कीम का मतलब ये है कि ये जो एग्ज़ाम है आपका दो पार्ट में बटा हुआ है। पहला आपका टायर 1 का एग्ज़ाम होगा। टायर 1 का एग्ज़ाम आपका कंप्यूटर बेस होगा। दूसरा एग्ज़ाम आपका टायर 2 एग्ज़ाम होगा, वो भी आपका कंप्यूटर बेस होगा। ठीक है जी। अब सबसे बढ़िया बात ये है इसमें जो मैं आपको बता दूं, जो आपका टायर 1 का जो एग्ज़ाम है जिसकी हम बात कर रहे हैं, ये स्कीम ऑफ टायर 1 एग्ज़ाम, जो टायर 1 का एग्ज़ाम है वो एग्ज़ाम आपका खाली क्वालिफाइंग है, इसके नंबर नहीं जुड़ेंगे। मैं आपको फिर बता देता हूँ, ये एग्ज़ाम आपका क्वालिफाइंग है, इसके नंबर नहीं जुड़ेंगे। अगर आपको इसमें आपके मिनिमम मार्क्स आ जाते हैं, फिर आप उसके कट ऑफ में आ जाते हो नॉर्मलाइज स्कोर करने के बाद, तो आपको मेंस के लिए बुला लिया जाएगा। अब स्कोर नॉर्मलाइज कैसे करते हैं, जैसे मान लो कई बच्चे बोलते हैं कि इस शिफ्ट में आसान पेपर आया था, शाम की शिफ्ट में मुश्किल आया था, सुबह की शिफ्ट में मुश्किल आया था, शाम की में आसान आया था, इवनिंग में आसान आया था। तो ये है ना, उसको नॉर्मलाइज ऐसे करते हैं कि जैसे मान लो 1000 स्टूडेंट बैठे, सबके मान लो एवरेज मार्क 80 आए, तो उनको डिवाइड करके वो जो सेकंड शिफ्ट में थे उसमें कितने बच्चे बैठे हैं, एवरेज मार्क्स कितने आए, फिर उनको इस तरह से डिवाइड करके जो नॉर्मलाइज करके एक इस तरह से कट ऑफ बनाते हैं। ये मैंने एक अलग से वीडियो बना रखा है कि नॉर्मलाइज कैसे करते हो, वो आप देख सकते हो। फिर भी अगर नहीं समझ में आए तो आप मुझे कमेंट करके बता सकते हो, मैं फिर आपको बता सकता हूँ। तो इसमें टायर 1 में क्या रहेगा, आपका इंग्लिश का पेपर रहेगा। इसमें इंग्लिश में आपकी बेसिक लैंग्वेज नॉलेज चेक की जाएगी, 10th तक की इंग्लिश। फिर जनरल इंटेलिजेंस का मतलब होता है आपकी जो IQ होता है या फिर क्वांटिटी एप्टीट्यूड होता है, जो मतलब हम जिसको हम इन सिंपल भाषा में जिसको हम बोलते हैं रीजनिंग बोलते हैं, वो चेक की जाएगी। ठीक है जी। फिर जो थर्ड पे आता है वो आता है क्वांटिटी एप्टीट्यूड, मतलब मैथ, बेसिक अर्थमेटिक्स स्किल, 10th लेवल का मैथ है। फोर्थ पे आता है जनरल अवेयरनेस। जनरल अवेयरनेस का मतलब होता है कि इसमें साइंस के, हिस्ट्री, पॉलिटिकल के जो बेसिक क्वेश्चन आपसे पूछे जाएंगे। अगर आपको इससे रिलेटेड मटेरियल या बुक्स चाहिए PDF में, तो आप मुझे कमेंट करके बता सकते हैं। टायर 1 का जो एग्ज़ाम होगा मल्टीपल चॉइस का होगा, एक के 4 ऑप्शन होंगे, हिंदी इंग्लिश दोनों में होगा। देयर विल बी नेगेटिव मार्किंग ऑफ 0.50, यानी 0.50 का मतलब ये है कि 1/4, एक क्वेश्चन के 2 नंबर है। यहाँ अगर हम ऊपर चलते हैं तो 50, देखो एक साइड इन्होंने दे रखे नंबर ऑफ़ क्वेश्चन और मैक्सिमम मार्क्स। नंबर ऑफ़ क्वेश्चन आपके यहाँ पे रहेंगे 100, 25, 25, 25, और मार्क्स रहेंगे 200। इसी तरह से तो एक गलत क्वेश्चन करने पे आपके 50.50 मार्क्स कटेंगे, यानी 1/4 इसमें नेगेटिव मार्किंग है। फिर उसके बाद आता है टायर 2। टायर 2 आपका दो पार्ट में होता है, जिसमें एक सेशन होगा आपका, सेशन 1 2 आवर एंड 15 मिनट का होगा, और जो सेशन आपका 2 रहेगा वो मल्टीपल, जैसे आप LDC के लिए जाते हैं या DO के, या फिर DO के लिए जाते हैं तो आपका स्किल टेस्ट होगा, और अगर आप LDC के लिए जाएंगे तो आपका टाइपिंग टेस्ट होगा। आगे मैं उसको और डिटेल में बताऊंगा आपको। ठीक है जी। तो अगर हम बात करें सेशन 1 में, उसमें आपका पेपर दो पार्ट में होगा। जो सेक्शन 1 होगा सब्जेक्ट का, उसमें मैथ और रीजनिंग आएगी। मैथमेटिकल एबिलिटी उसमें भी 10th लेवल तक की, रीजनिंग और जनरल इंटेलिजेंस वो भी 10th लेवल तक की। ठीक है जी। 60 क्वेश्चन होंगे, एक क्वेश्चन 3 नंबर का होगा। अगर आप सेकंड सेक्शन में चलोगे, मॉड्यूल 1 इंग्लिश लैंग्वेज कंप्रीहेंशन भी आएगा, इसमें ग्रामर भी आएगी, कंप्रीहेंशन भी आएगा। फिर जनरल अवेयरनेस में वही हिस्ट्री, पॉलिटिकल, जियोग्राफी, आर्ट एंड कल्चर, ये सारी चीज़ें आपकी आएंगी। इसमें इंग्लिश का पोर्शन आपका 40 नंबर का रहेगा, GK का आपका 20 नंबर का रहेगा,
60 क्वेश्चन इसमें रहेंगे, 60 क्वेश्चन ऊपर वाले में रहेंगे, टोटल 120 क्वेश्चन रहेंगे। एक क्वेश्चन 3 नंबर का है, टोटल आपके 12 3 36 360 नंबर आपके बन जाएंगे। इसके बाद पार्ट इसका जो थर्ड है वो रहेगा कंप्यूटर मॉड्यूल का। आपकी कंप्यूटर के बारे में कैसी नॉलेज है आपको, मतलब हार्डवेयर सॉफ्टवेयर के बारे में पता है, बेसिक्स के बारे में पता है, सॉफ्टवेयर के बारे में पता है, इंटरनेट से रिलेटेड कुछ लेटेस्ट टर्मिनोलॉजी के बारे में पता, वो इसमें उसके 15 क्वेश्चन रहेंगे। ये 15 थी 45, इस तरह से आपके 12 थी 36 और 45 405 नंबर के आपके ये बन जाएंगे पेपर 2। इन्हीं की मेरिट पे आपका सिलेक्शन होगा। उसके बाद आपका सेशन 2 में आपका होगा टाइपिंग टेस्ट। जो डाटा एंट्री ऑपरेटर के लिए जाते हैं उनका होगा स्किल टेस्ट, जो एलडीसी के लिए जेएसए के लिए जाते हैं उनका होगा टाइपिंग टेस्ट। अब जो स्किल टेस्ट होता है वो 15 मिनट का होता है और जो टाइपिंग टेस्ट होता है वो 20 मिनट का होता है। और अब इन दोनों में डिफरेंस क्या है वो हम देख लेते हैं थोड़ा सा। देखो फिर एक बार हम थोड़ा सा इस पे बेस पे देख लेते हैं क्या कहता है। टायर 2 में आपके 2 एग्जाम होंगे। मॉड्यूल 1 में मैथमेटिकल आएगा, रीजनिंग आएगी। फिर सेक्शन 2 में आपका देखो सेक्शन 1 में मैथमेटिक्स और रीजनिंग आएगी, सेक्शन 2 में आपका इंग्लिश और जनरल अवेयरनेस आएगी। सेक्शन 3 में जो एक तो आपकी आएगी 1 में कंप्यूटर की नॉलेज, फिर उससे आगे आपकी स्किल टाइपिंग टेस्ट। टाइपिंग टेस्ट में आपका क्या रहेगा, देखो हम बात करते हैं आपकी यहाँ पे। अगर आप डाटा एंट्री ऑपरेटर के लिए जाते हैं या फिर डाटा एंट्री ऑपरेटर ग्रेड ए के लिए जाते हैं तो आपकी टाइपिंग स्पीड होनी चाहिए 1 घंटे में आपको 8000 वर्ड आप लिखने के योग्य हों कंप्यूटर में। अगर आप कंप्यूटर में एक घंटे में 8000 वर्ड टाइप कर सकते हो तो वो मानेंगे कि हाँ। लेकिन ये टेस्ट आपका 15 मिनट रहेगा। आपको एक लिखित में एक पेपर दिया जाएगा इंग्लिश लैंग्वेज में और फिर आपको उसको टाइप करना है, जिसमें 2000 से 2200 के बीच में वर्ड होते हैं। आपको वो टाइप करना होता है पूरा 15 मिनट में। तो ये होता है स्किल टेस्ट। फिर उसके बाद ये है टाइपिंग टेस्ट। टाइपिंग टेस्ट जो एलडीसी के लिए जाते हैं, जेएसए के लिए जाते हैं, उनके लिए होता है टाइपिंग टेस्ट। टाइपिंग टेस्ट हिंदी इंग्लिश दोनों में होता है। इधर कोई सी भी इनमें से एक लैंग्वेज ले सकते हो। अगर इंग्लिश में जाते हो 35 की स्पीड होनी चाहिए, 35 वर्ड पर मिनट। हिंदी में जाते हो तो 30 वर्ड पर मिनट की स्पीड होनी चाहिए। अब ये कहता है कि अगर आप 1 घंटे में इंग्लिश में टाइप करते हो तो आपकी स्पीड इतनी होनी चाहिए कि आप 10,500 वर्ड टाइप कर पाओ 1 घंटे में। और हिंदी में अगर आपको टाइप करना है तो 9,000 वर्ड 1 घंटे में आप टाइप कर पाओ। लेकिन ये जो टेस्ट है वो 10 मिनट के बेस पे होता है। 10 मिनट में ही आपको चेक कर लेते हैं कि कितना वर्ड आप टाइप कर पा रहे हो। उसके भी आपसे उसे घंटे में कैलकुलेट वो कर लेंगे। ठीक है जी, वो आपकी स्पीड आ जाएगी। जो मैटर होगा वो आपको लिखित में मिलेगा। किसी को ये इस तरह का मैटर चाहिए कि वो किस तरह का मैटर मांगते हैं, किस तरह का सॉफ्टवेयर लेते हैं टाइपिंग का, तो आप मुझे कमेंट में बता सकते हैं, मैं प्रोवाइड करा दूँगा। और ये वीडियो अगर आप इन्फॉर्मेटिव लगे तो आप मुझे बता सकते हैं कमेंट में। अगर आपकी कोई क्वेरी है तो आप मुझसे पूछ सकते हैं। ये आप उन दोस्तों के साथ शेयर कर सकते हैं जो +2 की है, जिन्होंने जो ये फॉर्म भर रहे हैं उनके साथ शेयर कर सकते हैं। अगर आपकी कोई और क्वेरी है तो मुझे पूछ सकते हैं। किसी और एग्ज़ाम के बारे में जानना है तो पूछ सकते हैं। आप मेरे चैनल को लाइक कर सकते हैं, अपने चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, अपने दोस्तों के साथ शेयर कर सकते हैं। इस वीडियो में इतना ही। थैंक्स, हैव ए नाइस डे।